अरे हमें संकेत चाहिए, उसी नंबर से कॉल आ रहा है। ये वो कौन है जो हाई कर रहा है? यार आवाज तो आ रही है। यार अब क्या करें? प्रीति कोई तो बचाओ मुझे। अरे प्रीति क्या हुआ? ऐसे ही करते। अगर तूने मेरे साथ प्रैंक किया ना तो देख उमेश तुझे इतना मारूंगी ना यही। अरे ये क्या बोल रही है? मुझे समझ ही नहीं क्या हुआ। तू और संकेत मेरे ऊपर प्रैंक कर रहा है ना? मैं और संकेत तेरे ऊपर क्यों प्रैंक करेंगे? पागल हो गई है क्या? 2 घंटा मुझे यहाँ पे बिठा के रखा, बोल रहा है कि नहीं आऊंगा, डेट पे जाएंगे और कोई नहीं आया। संकेत तेरे साथ है ना? तुम लोग दोनों क्या कर रहे हैं? अरे प्रीति, हम दोनों तो मॉल में शॉपिंग करने गए थे, तेरा कॉल आया इसलिए भाग गया है। संकेत कहाँ गया? मुझे क्या पता यार, तूने संकेत को बोल दिया। त्याच्यावरून लाव. नाही तुझ्या आईला फोन लाव इकडे. मी तुझ्या आईला सांगितलं का मोबाईल पाठवून घे माझा एक मला चांगली गोष्ट सांग. हा एक सेकंड थांब हे इथं ठेवू दे. हे तोपर्यंत रेकॉर्डिंग करताय. तुझ्या आई तुला काय सांगितलं? काय सांगितलं? आजीबाई येत नाही का? मला का नाही? ठीक आहे. तुझ्या तुझ्या आईला विचार. आईला मी एकटी नाही तर आजीबाईला येत म्हणते तुमच्या आजीबाईला विचारणार विचार हे ना ए, चुप राहा ना, तिकडे रेकॉर्डिंग चालू आहे ना. ते मी विचारते ना विचार नाही. संकेत का फोन कैसे है? इसी रेस के वॉलपेपर में आई विल किल यू क्यों लिखा हुआ है? ये संकेत को मजाक चल रहा है। ये तो कोई अननोन नंबर है। हेलो संकेत मेरे पास है। अगर वो तुम्हें जिंदा चाहिए तो मैं जो बोलूंगा वो तुम्हें करना पड़ेगा। करना पड़ेगा। हम कुछ करने नहीं वाले हैं। ये संकेत प्रैंक कर रहा है। मुझे भी लगता है कि संकेत ए संकेत ऐसा फालतू का प्रैंक मत कर यार। मैं संकेत चल, नहीं हमें बोल ना रहा विश्वास ही हूँ, नहीं ये है कोई कि प्रैंक है। फोन रुको मैं तुम्हें कुछ भेजता हूँ। अरे अरे कुछ नहीं है उमेश, ये संकेत ना पागल हो गया है, मुझे परेशान करने के लिए ऐसे ही कर रहे हैं। तू ध्यान मत दे, चल अच्छा हो गया, आ गया, मुझे कंट्रोल से। ये कुछ नहीं है। अब क्या हुआ? वही नंबर से मैसेज आया। ये कौन है? ये संकेत को ऐसे पैर क्यों रखा है उसने? कौन? अरे यार मतलब वो सच था। किसी ने संकेत को किडनैप कर लिया। यार अब क्या करें? और उमेश कहाँ ढूंढेंगे हम? तो मुझे बता ये सब हुआ कैसे यार? अरे हम तो सुबह तक नॉर्मल ही थे। उसने कहा कि चलो मैं तुम्हें कहीं लेके नहीं जाता, हाँ। तो आज हम रेस्टोरेंट में जाएंगे लंच करने के लिए। अरे यार और ये आया ही नहीं वो। मेरे को एक सेकंड। क्या हुआ? ये कौन? उसी नंबर से कॉल आ रहा है। उठा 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 उठा। अरे हेलो अब तक तो वीडियो तुमने देख ही ली होगी, तो मैं जहाँ बोल रहा हूँ वहाँ चुपचाप आ जाओ। आजा। हाँ अरे अरे हम लोग आ रहे हैं, मिलने के लिए आ रहे हैं। आप कहाँ पे आना है? कहाँ पे आना है? पुराने पाइपलाइन के पीछे। पाइपलाइन के वहाँ पे? हाँ ठीक है ठीक है। कुछ मत करना प्लीज, संगीत में कुछ मत करना। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चल। भाई हम एक काम करते हैं, हम सिर्फ तीनों नहीं जाते, हम और 8-10 लोगों को लेके जाते हैं मारने के लिए। अरे तो पागल है क्या? 10 लोगों को लेके जाएंगे वहाँ पे? अरे तो हमें कुछ हो जाएगा तो वही ना, वो किडनैपर कुछ भी कर सकते हैं ना। थोड़ा भी लेके जाएंगे। अरे थोड़ा तुम्हारा दिमाग खराब है। उसने को संकेत को कुछ कर दिया तो हम तीनों ही जाते हैं, सबसे बेस्ट आइडिया वही रहेगा। नहीं नहीं नहीं, एक काम करते हैं कि एटलीस्ट किसी एक को लेके चलते हैं, वो वहाँ पे छुप के ना मॉनिटर करेगा। हाँ एक काम करते हो, मैं आकाश को कॉल करती हूँ। अरे जल्दी, वो आकाश तो और मारता है यार। अरे नहीं तो जल्दी कॉल कर। हेलो आकाश, कहाँ पे है तू? अरे बचाओ कोई तो। उमेश प्रीति अक्षता कोई तो बचाओ मुझे। छोड़ो नहीं, मेरे क्या बिगड़ा तुम्हारा, छोड़ो। अरे यही तो है वो पाइपलाइन जहाँ उसने बुलाया था। अच्छा आकाश आकाश सुन, जैसे तुझे वो किडनैपर दिखेगा ना, उसे पकड़ के ना एकदम कूट कूट के मारना बना देना उसका। नहीं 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 पागल क्यों मार रहे हो उसको यार? अगर उसने कुछ संकेत को कुछ कर दिया तो? खड़े खड़े क्या देख रहे हैं, अंदर जाके देखते हैं चल क्या? चल चल ए, जल्दी चल। ये वो कौन है जो हाई कर रहा है? कोई तो नहीं है। अरे वो हाई नहीं कर रहा है, फिर क्यों मक्खियाँ भगा रहा है?
हाँ मुझे मक्खियाँ भी वगैरह तुम्हारे कर रहे क्या? चलो चलो फटाफट चल चल चल। आकाश, अरे तुम्हें पागल हो आकाश, से क्यों मार के ला रहे हो उसको यार? आकाश कौन है देख अरे मत मार आकाश, मत मार, अरे मार मत। अरे क्या कर रहे हैं ये लोग यार? संकेत को तोड़ूंगा नहीं मैं। संकेत को छोड़ दो। अरे क्या कुछ है? ये क्या कर रहा है? तू छोड़ इसको, तू रुक आकाश, मैं जाके देख के आता हूँ। A few moments later. अरे कहाँ गया आकाश? कहाँ है? वो टर्फ के पीछे चला गया, उसे ढूंढने के लिए आते हैं ना उसके पीछे। अरे वो भाग गया यार, मैं पकड़ पाता, पता नहीं कहाँ छुप गया जाके वो यार। तू जरा वर्कआउट किया कर, खोई जा। अबे ये टॉयलेट पेपर क्या है? टैब एप्पल हेडफोन एक सेकंड। लैपटॉप बैग अरे एक सेकंड, फोन एक सेकंड। हेलो, अगर संकेत तुम्हें जिंदा चाहिए तो पेपर में जो कुछ भी लिखा है लेकर आओ। ये सब लिखा है क्या? सामान अरे एक सेकंड, ये क्या लिखा है? बाप रे न्यू आईफोन है, बाप रे ड्रोन। अरे ये सब, अरे ये सब क्या मांग रहा है यार? ऐसे क्या घर बसाना है क्या? लेकिन अक्षता अच्छी बात है ना, ये सारी चीजें देंगे, पैसे तो नहीं मांग रहे, नहीं तो करोड़ों रुपए लेते हैं। हाँ ये बात सही बात। एक से फोन आ रहा है। हेलो, सॉरी मैं पैसा बताना भूल गया था। 1 लाख रुपए और लेकर आओ। 1 लाख रुपए? अरे इसमें तो हम डूब जाएंगे। नहीं गाइस, जब मैं उसको मार रहा था ना, मैंने उसके जेब में एक ट्रैकर डाल दिया था। तो मैं उसको ट्रैक कर सकता हूँ। मैं जाता हूँ उसको ट्रैक करता हूँ। तुम लोग ये सब सामान खरीद के फटाफट मिलो मेरे को। ठीक है, ये लो संकेत का फोन। ठीक है चल। A few moments later. यार अक्षता, यहाँ से हमें कितनी सारी चीजें लेनी है। मुझे पता है, हमें टैब लेना है, आईफोन लेना है और एयरपोर्ट लेने हैं। हाँ हेडफोन, और भी बहुत सारी लिस्ट है। अरे और अक्षता ये सब तो बहुत महंगा हो जाएगा। अरे प्रीति अभी संकेत इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, चल अभी तू। चल। तो उसका लास्ट लोकेशन तो यही दिखा रहा था, बट अब वो यहाँ से मूव हो गया और वो उस कहीं डायरेक्शन में मूव हो रहा है यार। वहाँ पे ना एक रोड है जहाँ पे आपको बस दिख रही होगी। मैं फटाफट चलता हूँ और जाके उसको फॉलो करता हूँ यार। कुछ भी करके संकेत मिलना चाहिए यार। चलो। देख अक्षता, ये एक टैब है। हाँ ठीक है, टैब है और फोन भी लेना है यार। हाँ चल, तो मुझे लगता है कि ये ठीक रहेगा ना। ठीक है, और हेडफोन किधर है? ये वो देखो अक्षता, यहाँ पे हेडफोन से ये देखिए, ये ब्लैक वाले ले लेते ना। अरे ब्लैक की बच्ची, उसने क्लियरली रखा है, उसको एप्पल के हेडफोन चाहिए। एप्पल के हेडफोन चाहिए तो एक काम करते, चल पूछ लेते वहाँ पे। यार लोकेशन तो यहीं का दिखा रहा है, बट यहाँ कहीं दिख नहीं रहा है यार वो। एक सेकंड, इधर अंदर जाके देखता हूँ। नहीं यार, ये तो बंद है यार। कहाँ? अरे वो तो वहाँ पे खड़ा है। चुपचाप से जाएंगे, उसको पकड़ेंगे। आजा। वो भाग रहा है, उसको मालूम पड़ गया। उसको जल्दी, उधर वो भाग रहा है। चल। अरे हमें संकेत चाहिए, जल्दी। अरे यार, कहाँ गया? अरे यार, ये आदमी बार भाग कैसे जा रहा है, मुझे छूट कैसे आ रहा है? तो आ गया होगा। प्रीति बोल रहे हैं फोन कहाँ पे? अरे ये क्या? हाँ ये देख, आईफोन 16 प्रो मैक्स। 1 लाख का फोन है अक्षता। प्रीति ऐसे तो हमारे 5-6 लाख ऐसे ही चले जाएंगे। हाँ ये तो बहुत ही महंगा है। अरे यार, ऐसा लग रहा है जैसे उसको पता है मैं उसको ट्रैक कर रहा हूँ, क्योंकि वो बार भागने में लगा है। एक बार मैं अक्षता लोग को कॉल करके बताता हूँ। आईफोन तो आईफोन होता है। अरे पकड़े जाएंगे हम। क्या? ये उमेश कॉल कर रहे हैं। हाँ अक्षता। हाँ उमेश बोलना। अरे यार, ये तो मुझे मिल ही नहीं रहा यार। मैं उसको ट्रैक कर रहा हूँ, बट ये भागने में लगा है। तुम्हारा क्या चालू है? अरे उमेश, कुछ भी करके ढूंढ उसको, उसके पास तो संकेत है। अरे हाँ, मैं ढूंढ रहा हूँ। तुम्हारा क्या चालू है वो शॉपिंग लिस्ट का? अरे उमेश, ये सब सामान कितना महंगा है, हम सब कैसे मैनेज कर पाएंगे? अच्छा उमेश सुनना, क्यों ना हम आईफोन 12 प्रो मैक्स ले, 16 प्रो मैक्स की जगह पे, है ना? दोनों सेम ही दिखते हैं ना। तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? अगर उससे संकेत का एक हाथ निकाल दिया तो जो बोला है वो ही लो चुपचाप से। ठीक है, बाय। उमेश बराबर बोल रहा है, हम 16 प्रो मैक्स ही लेते हैं। हाँ यार ठीक है। भाई साहब, ये 16 प्रो मैक्स पैक कर दीजिए। पता नहीं यार कहाँ पे होगा वो। अरे प्रीति, ये तो आधा सामान हुआ है, आधा अभी भी बाकी है। अरे अक्षता, ये पूरा सामान 5 लाख के ऊपर का है। एक काम करना, उमेश को पूछना कि वो मिला कि नहीं किडनैपर। रिंग तो जा रही है, फोन क्यों नहीं उठा रहा है? यार छोड़, जाने दे, चल बाकी का सामान लेके चल। ये सब लेके चल। A
few moments later. देखिए लोकेशन तो यही बता रहा है। हाँ अक्षता लोकेशन तो यही पे। अरे यहाँ पे तो ताला लगाया हुआ है। संकेत को कहीं अंदर खंडर में बंद तो नहीं। अरे यार कॉलर है। उठा उठा। ये तो उमेश दिख रहा है। अरे उमेश को भी फंसा दिया किसने? ये क्या बांध के रखा है उसे? अब तुम्हें ये बिल्डिंग में 7th फ्लोर पे आना है, जल्दी आ जाओ सामान लेके। ये बिल्डिंग 7th फ्लोर। चलो अभी देखते कहाँ से जाना है। एक काम करते हाँ वो दीवार बांध के चल जाते। अरे यार क्या क्या करना पड़ेगा। उमेश भी ना 1 hour later. अरे हमको खोलो यार, तुम्हें लगी तो नहीं ना? तुम लोग PS फाइल है ना, सारी चीजें है ना। तुझे लगी क्या? iPhone 16 अरे हाँ सब लेके आए। 1 TB लाया ना। हाँ बाबा 1 TB वाला ही लेके आए। नहीं तो वो छोड़ेगा नहीं ना। टैब भी लाया ना तुम लोग। अरे सब लेके आए। लेके ना वो तो भाग गया ना, तो ये सारी चीजें वापस कर देते ना। अरे वो ना कभी भी आ सकता है वापस, ऐसे मत करो। अरे नहीं जाने दो, नहीं उसको जाने दो। ये बहुत जरूरी है। एक काम करेंगे कि हम ही रख लेते हैं। अब क्या करेंगे, वो तो भाग गया ना। वहाँ पे क्या है वो बर्थडे पार्टी की थी क्या? कैसी जगह पे तुम्हें लाके बंद कर दिया इसने? वो नहीं क्या तुम ये है क्या कर रहे हो? मतलब वो सब गिफ्ट सीना नहीं मंगवाए थे उसे। सीधा तुझे याद है परसों उमेश बोल रहा था मेरा फोन खराब हो गया, मुझे आईफोन चाहिए। तूने बोला मैं नहीं दूंगी। हाँ संकेत भी PS5 चिल्ला रहा था उसे। अरे यार तो ये सब तुम्हारा प्लान था। हाँ तो हमारे प्लान था। इतने दिनों से कुछ भी हम सामान मांगते तुम देते नहीं हो, तो हमें सोचा ये फादर्स डे में क्यों ना खुद के लिए कुछ गिफ्ट मांग लिया जाए। तो इसलिए हमने संकेत की किडनैपिंग प्लान की थी। खुद भी किडनैप हो गया। हाँ तो मिल नहीं रहता ना सामान, थोड़ा और किडनैपिंग ऐसे भी तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। ये सारा सामान ना हम EMI पे लेके आए, उसका EMI तुम भरोगे। क्या? अच्छा छोड़ो, आज फादर्स डे यार, तो थोड़ा तो केक काट लेते ना, खराब हो जाएगा। केक तो तुम काट सकते हो, केक काटो। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। सुनो ना, केक तो खा लिया ना। हैप्पी फादर्स डे। अभी चलो। इसको भी खिला। आईफोन खोलते चलो। वैसे ना दिमाग तुमने आइडिया अच्छा लगा, लेकिन हम तो तुमसे भी ज्यादा स्मार्ट है ना। वो सारे बॉक्सेस है, खाली बॉक्स है। अंदर सामान नहीं है। नहीं सोचा किडनैपर को उल्लू बनाएंगे, इसे तो गिफ्ट पैक करके लाए थे। अबे हमको उल्लू बना दिया इन्होंने। इससे अच्छा तो वो किडनैपर था।